अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ड्रिग रोड जंक्शन कराची में इंतज़ार हो रहा है कराकोरम एक्सप्रेस का, लेकिन कराकोरम से पहले आ रही है पाक बिजनेस एक्सप्रेस 34 डाउन। कराकोरम की बेइज्जती नहीं हो गई? दो बारी बैठे बैठे जलील होगा 3 बजे के कल बैठे। GEU 40 के साथ आ रही है जी कराकोरम एक्सप्रेस। बेस्ट होने से बच गई है। पाक बिजनेस आगे थी इसकी। और तेज गांव इस गांव का क्या है? लोकल ट्रेनों का क्या हाल है? 42 डाउन कराकोरम एक्सप्रेस 90-18 के साथ। ये पाकिस्तान की बेहतरीन ट्रेनों में शुमार की जाती है, लेकिन तकरीबन 3.5-4 घंटे लेट है ये। ZCU 30 6307 के साथ पाक बिजनेस एक्सप्रेस 34 डाउन। ये भी लेट चल रही है, तकरीबन 3-3.5 घंटे। पाकिस्तान की बेहतरीन ट्रेन लेट चल रही हैं। कराकोरम आई है, वो भी लेट। पाक बिजनेस ये भी लेट। इसके साथ ही पीछे पीछे आ रही है कराची एक्सप्रेस, वो भी लेट।
ट्रेन लंबी है, प्लेटफार्म छोटा है। 1 2 3 4 5 कोचेज जो हैं वो प्लेटफार्म से पीछे ही रुक गई हैं। सारी बंद है टोटल हो जाए बुजुर्गो। नोट न कर सकता